हेलो दोस्तों, अगर आप खांसी रोग से पीड़ित हैं, यानी आपको खांसी बहुत आ रही है और आपने इलाज बहुत करा लिया लेकिन खांसी बिल्कुल ठीक नहीं हो रही है, यानी पुरानी खांसी हो गई है, तो ये टोटका आपके लिए है। करना क्या, आपको एक सफ़ेद कपड़ा लेना है और उस कपड़े में आपको कोए की बीट मिल जाए कहीं तो उसको रखना है और उसको सफ़ेद धागे से बांध लेना है और बांधने के बाद जिस रोगी को खांसी हो रही है उसके गले में पहना दें। आप बाजू में भी पहना सकते हैं उसको। इससे आपकी काली जो खांसी है वो दूर होगी और उसको बहुत ज़्यादा आराम भी मिलेगा। तो उस उपाय को आप करके देखें।